अस्सलामुअलैकुम। तो आज भाई मैं आपके लिए बहुत ख़तरनाक चीज़ लाया हूँ, क्योंकि आज जो मैं आपको मीम साउंड इफ़ेक्ट जो आप ढूंढते रहते हो पूरे इंटरनेट पे अपनी रील में डालने के लिए, अपने शॉर्ट्स में डालने के लिए, तो वो मैं एक वेबसाइट पे सबको इकट्ठा करके ले आया हूँ। अभी दिखाता हूँ, आप लोग भी यूज़ करना और मुझे बताना आप लोग को लगी कैसे। ठीक है, अभी दिखाते हैं, शुरू करते हैं। तो देखें, जितनी मुझे मेहनत लगी है ना ये वेबसाइट ढूंढने में, उतनी आप लोग को नहीं लगेगी, क्योंकि मैं डायरेक्ट आपको वेबसाइट का नाम बताऊँगा, अभी दिखा भी देता हूँ। तो पहले अब इसके मीम साउंड सुनने सारे के हैं क्या, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये पहला जो बहुत वायरल है, इसका नाम है फा। सुना भाई? तो भाई आई होप सो कि आप लोग को मज़ा आया हो ये आवाज़ सुनने में, साउंड इफेक्ट सुनने में। तो मैं आपकी वेबसाइट अभी दिखा देता हूँ और बता देता हूँ क्या है। तो भाई ये नाम है इसका नाम है myinstant.com। अगर आप ये सर्च करेंगे, पहली वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक कर दिएगा, उसके बाद ये सारे आ जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा, और हो सके तो सब्सक्राइब भी कर दिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।